दोनों तरफ से है। वेट कर रहे हैं कितने बजे जाना है। तुम भी आ जाएंगे यहाँ वीडियो में। वीडियो बन रही हूँ। हाय बोल रहा है। हाय, वीडियो बन रही है तो अफसर भाई है। कुछ करना जैसे निकाह उनके उन्हीं का है। तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वाले वीडियो में मैं अपनी गाड़ी सुधारने जाने वाला हूँ। देख ही सकते हो कि यहाँ पे चाबी लगाई तो फिर अपना कोई ब्लिंकर भी नहीं दे रहा है, हॉर्न भी नहीं दे रहा है और ब्लिंकर तो बिल्कुल नहीं दे रहा है। और आप स्पीडोमीटर तो एकदम ब्लैंक है। तो चलो अल्ताफ भाई के पास जाकर दिखा देता हूँ एक बार। हेलो हेलो हेलो। हाँ तो मैं आ गया हूँ वापस। तो मैं कह रहा था कि अपनी गाड़ी ऑलमोस्ट पता नहीं काफ़ी दिनों से खड़ी थी और पता नहीं ये इससे काफ़ी परेशानी आ रही है। हर जगह से इसमें वही आ रहा है दिक्कत है। जैसे कि आप देख सकते हो इंडिकेटर्स ऑपरेटिंग नहीं है, यहाँ पे मीटर कंसोल नहीं दिखा रहा है, केवल सेल्फ उठा रही है पर हॉर्न भी नहीं बज रहा है, देख सकते हो। पता नहीं क्या हाल है इसका। तो देखता हूँ, मैं एक बार रुक के चेक कर लेता हूँ कि प्रॉपर रिकॉर्डिंग हो रही है कि नहीं हो रही। रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो रही है, चलो। हाँ ठीक है, चल रहा है मतलब मामला पानी। बाकी का देख ही लेके आगे जाके, वैसे भी तो नहीं पड़ता है। केवल रास्ते में चलाते टाइम ही दिक्कत है, बाकी तो फिर भगवान है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ये गाड़ी चलती तो अच्छी है, बस आप बस इसमें स्पीड नहीं देख पाओगे। अब तो ये थोड़ा इलीगल सा हो जाएगा। अच्छा, देश में इलीगल काम तो ज़्यादा होते वैसे ही। ये माइक मेरे पूरा मुंह में घुस चुका है। बड़ा अजीब सा माइक है और शहर भी क्या ही कर सकते हैं, गरीबी में आटा खिलाएगा इस। वैसे मैंने एक माइक मंगवाया तो है माहोनो का, वो भी एक लेवलियर है, बट लेट्स सी इफ इट इज कंपैटिबल विद माय DJI। वैसे गाइस थोड़े समय तक वेट कर लो, आके DJI का वायरलेस माइक तो लेने ही वाला हूँ मैं। अभी फ़िलहाल जैसा है वैसे चलाना पड़ेगा। फ़िलहाल अभी रिकॉर्डिंग के लिए मैं दो डिफरेंट डिवाइसेस को यूज़ कर रहा हूँ। एक अपना फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और बाकी माइक तो उसमें आवाज़ आएगा कि नहीं पता नहीं। जैसा कि आप लोग देख ही सकते हैं, अभी क्योंकि एक्शन कैमरा बाहर खड़ा होगा तो दिखेगा नहीं कुछ। ओ कितनी प्यारी गाड़ी है। पर वर्मा का थोड़ा सा डार्क सीक्रेट है इस वाले रास्ते पे। वर्मा की वजह से सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट होती है यहाँ पे, पता नहीं क्यों। बेचारे के पीछे श्राप लग रखा है कि क्या तो। और ऐसा क्यों लग रहा है कि साला गाड़ी में पेट्रोल कम है, जबकि मैंने डलवाया था कल ही तो 200 रुपये का। हाँ 200 रुपये के तेल में पता है मुझे कुछ होता नहीं है, बट वो तो जाना चाहिए। वैसे मुझे अकेले बात करने की आदत डालनी पड़ेगी, ये ऐसे तो आदत है नहीं, बट लेट्स सी।
इतने सारे लोग हैं यहाँ पे, कोई ना कोई तो होना ही। बस ऐसा लग रहा है कि फ्यूल खत्म हो चुका है, बट अभी तक हुआ नहीं है, तो आई टेक दैट रिस्क। और इसी के साथ ये भाई देख रहे हो, यही है देख रहे हो कितना बड़ा बढ़िया सा वो है पेट्रोल पंप। ढूंढो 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 ढूंढो। मैं तो भगा ही नहीं रहा हूँ यार, अपने आप भाग रही है गाड़ी। तो बोल ही नहीं सकता कि मैं भगा रहा हूँ, अपने आप ही चल रही है गाड़ी, बस देख रहे हो। आई एम डूइंग नथिंग ग्रेट। सोचो अगर ऐसे चलते चलते बनोगे बीच व्लॉग में तो क्या ही मजा आएगा। मेरे दोस्तों यार को बुलाना पड़ेगा, और वैसे साले दोस्त यार यहाँ पे इतने कम है कि बस। और आज ही मैंने लेवल यार के लिए डेड कैट मंगवाया था। पता नहीं लोग इसे डेड कैट क्यों कहते हैं, मरी हुई बिल्ली। ऐसे साला ऐसे जब से मैं सुना हो तो थोड़ा डर तो लग रहा है साला, मरी हुई बिल्ली बिल्ली के फर को एकदम यूज कर रहे हैं हम लोग। वाह, देख रहे हो, वो पता ही नहीं है कि भाई यहाँ पर एक ब्लॉगर घूम रहा है। देखो यार, दिल्ली में यहाँ पे थोड़ा सा पॉपुलर हो जाऊंगा तो अपनी फैन फॉलोइंग बन जाएगी, फिर अपन गाड़ी नहीं चला पाएंगे इस रास्ते में। मैं और मेरे मनीष फ्रेंड्स। तू चाहिए हर मर्तबा, तू चाहिए शाहों सुहा, तू चाहिए बस मर्तबा, तू चाहिए इतनी दफा जिद हो मेरी उतनी दफा। नहीं दूर, इतने दूर मैं गाड़ी गुजार नहीं आता हूँ। और आज अगर नंबर नहीं लगा तो फिर और ज्यादा दिक्कत है। वैसे नंबर से लेना ही कुछ भैया ऑलरेडी बुजू लग रहे हैं। वो तो जाने से कुछ। हेलो भाई, क्या बात है, क्या बात है, एग्जॉस्ट सिस्टम, एग्जॉस्ट। सर्विसिंग सर्विसिंग। अरे हाउ। वीडियो बन रही है। हाय बोल रहा है। हाय, वीडियो बन रही है इसमें। वो अफसर भाई है। हाँ, वो अफसर भाई को लो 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 अफसर भाई, कुछ कर दो। हाय है ना। अभी अभी चालू कर दिया। अभी अभी पहुंचे हैं भैया, गाड़ी सुधारने के लिए काफी बेकार हो चुकी है। अरे साहब भाई, चलो तो मिलते हैं थोड़ी देर में। फिर जुड़े देखी।
देख सकते हो आप लोग लाइटें जल रही है सबसे बड़ी सीट बना वो भाई एकदम सबसे बड़ी सीट वाली जैसे निकाह उनके उन्हीं का है। हाँ रास्ता पे कौन सी मफिल है ये? हाँ हाँ तो फिर हम लोग निकल चुके हैं, ऑलमोस्ट गाड़ी का सारा काम हो चुका है। तो गाड़ी का सारा काम हो चुका है, तो ऑलमोस्ट देख के आता हूँ कि गाड़ी चल कैसा रही है ना। हाँ हाँ आता हूँ ना टेस्ट ड्राइव लेके। हाँ तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इसका ये चालू है, इंडिकेटर्स ऑन है। अब बस एक बार अभी देख सकते हो काफ़ी स्मूथ हो रखी है गाड़ी, तो बड़ा मज़ा आ रहा है एकदम। तो हम लोग यहीं से पलट जाएंगे। गुंडागिरी गुंडागिरी फैलाते हुए हम लोग पहुंच चुके हैं वापस। गाड़ी चल रही है एकदम मक्खन। सेट करना है ब्रेक चलो ब्रेक ब्रेक तो सही लग रहा है, फिर देखते हैं। सिंगल करना है जीरो जीरो करना 3 तीन तो बोलो इसके हाँ दो पे थी अभी तक, आज सुबह ही एक पे गई हो। बहुत बढ़िया, ठीक है बिल्कुल चलाते हैं भाईजान। और कुछ बस बता दीजिए कितना हो रहा है। तो आपसे मुझे रख दो बताइए अफसर भाईजान टोटल 1120 रिकॉर्ड कर रही है हाँ वीडियो बनाओ कोई ना हो यार ऐसा गरीबों वाला बता रहे हैं तुम गरीबों का क्या है। ये ऐसा मत करो यार अफ्सर भैया यार आजकल जीएसटी आने लग गया हाँ सही बात है। यूपीआई वाले सब निकाल ले रहे हैं ना आजकल अफ्सर भाई का चेहरा दिखाओ एक बार कैसे से दिखता है ये स्मार्ट भाई ये देखो अफ्सर भाई के अफसर ये भाईजान सब मत डाल देना तुम नीचे बंद हो गया बंद हो गया। जाएंगे अब यूट्यूब गूगल ये हमारे अफसर भाई की तरफ दिखा अफसर भाईजान तो जब से बहुत बार आ गया ना ये बढ़िया लगता है मेरे को, सीधा ऐसे लग जाता गच से। तुम्हारे को समझ में आ रहा है कैमरा चल रहा है अंदर से दिखता है अगर नहीं देखो ऐसा कर लेता हूँ मैं, ये जो है ना ब्लिंक करता है ना एक लाल वाली लाइट, तो ये समझ जाता है। वैसे यहाँ से थोड़ा बहुत दिख जाता है, तो वैसे ही चला लेना पड़ता काम है। चाहे वहाँ से लॉक हो गया है ना ये
चलो भाईजान फिर। हाँ हाँ, तो फिर यहाँ से काफ़ी कुछ काम निपटा के हम लोग निकल जाते हैं। और भैया ने एकदम गाड़ी को एकदम टिप टॉप बना दिया है, तो मज़ा आएगा अभी थोड़ा चलाने में। थोड़ा सा मैं माइक को सही कर लेता हूँ। लग गया मेरा माइक सही से। रिकॉर्डिंग तो हो ही रही होंगी, वॉइस रिकॉर्ड भी हो ही रहा होगा, ऑडियो भी रिकॉर्ड हो रहा है, वीडियो, चलो वीडियो भी रिकॉर्ड हो रहा है। वाल तब भाईजान यार कमाल ही कर देता है बिल्कुल गाड़ी के साथ। इसलिए तो मैं हर बार यही आता हूँ। चलो फिर, if I get any reactions, let's see. ओ यार लॉक नहीं लगाया मैंने हेलमेट का। और ये मैंने लगा लिया हेलमेट का लॉक। नाउ आई एम सिक्योर। वैसे हेलमेट बड़ा कमाल का है। इसके पहले मैं ऑलमोस्ट मरते मरते बचा हूँ, इस हेलमेट से वैसे बच गया था मैं। चलो थोड़ा सा पेट्रोल भरवा लेते हैं, इसमें डाल लेता हूँ, थोड़ा सा तेल डाल देते हैं वैसे ही। $200 का डाल दीजिए। हाँ तो 200 का डाल दिया गया है। 115 रुपये पावर प्लस। चलो पावर पेट्रोल पावर। अब ऐसा नहीं है कि पावर पेट्रोल है तो हम लोग बहुत हाइपर राइड करेंगे। बिल्कुल नहीं करेगा हाइपर राइड। अरे यार मैं वो ले जाना ही भूल गया। चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, रख लेंगे भैया। मैं सोचा था इंजन ऑयल लेकर जाना था यार। यहाँ से सब कुछ काम निपटाने के बाद मम्मी का कॉल आता है कि उन्हें स्कूल में लेने आ जाओ क्योंकि छुट्टी हो रखी थी। फिर मैं यहाँ पहुँच जाता हूँ। पुराने दिन याद आ जाते हैं इन लोगों को देखकर। वो रही मम्मी वहाँ पे खड़ी है। चलो चलो चलो, वेट कर रहे। कितने बजे जाना है? सर क्या तैयारी करेंगे अब घर ले जाके। घर से जाना पड़ेगा। जीत रहे तुम भी आ जाएंगे यहाँ वीडियो में। रेस्टोरेंट पे आपका चेहरा दिखाओ ना। यहाँ पर तो कैमरा को देख के बच्चों की एकदम भीड़ सी लग गई थी। फिर मैं बाहर जाके मम्मी का वेट करता हूँ थोड़ी देर। इन्हें बोला कि थोड़ा टाइम था। फिर ये लोग फिर वापस आ जाते हैं।